एप्पल ने अपनी सेल्फ केयर पॉलिसी लॉन्च कर दी है, जिसके द्वारा आप एप्पल से ऑफिशियली जेन्युइन पार्ट्स मंगवा के अपने खुद के फ़ोन्स को रिपेयर कर सकते हैं। हम इसके बारे में आपको कुछ भी और बताएं, क्योंकि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो एप्पल की ये जो नई पॉलिसी है, उसमें अगर आपके पास अभी आईफोन 12 या आईफोन 13 सीरीज़ का कोई भी डिवाइस है और आपके डिवाइस में कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप उसे एप्पल की वेबसाइट पे रिपोर्ट करके जेन्युइन पार्ट्स एप्पल्स की खुद के ऑर्डर करके आप अपने पास बुलवा के अपने आप फ़ोन को ठीक कर सकते हो। अगर आपको बाहर कहीं से भी इंडिपेंडेंट सेलर से या फिर खुद ही एप्पल को पैसे दे के रिपेयर नहीं करवाना है, तो आप ऑटोमेटिकली एप्पल से पार्ट्स ऑर्डर करके अपने आप ही अपने फ़ोन को रिपेयर कर सकते हो। अभी तक ये कोई भी स्मार्टफोन OEM अलाउ नहीं करता है जो जेन्युइन पार्ट्स भेज के आपको अपने फ़ोन को रिपेयर करने दे, और एप्पल इस चीज़ को करने में फर्स्ट है। अगर आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल होंगे अपने फ़ोन को ओपन करके उसके पार्ट्स को चेंज करने में, तो ये पॉलिसी आपके लिए परफेक्ट रहेगी। अभी के लिए ये सिर्फ आईफोन 12 और 13 सीरीज़ के ही सारे फ़ोन्स के लिए है, लेकिन एप्पल ने ये बोला है कि नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट ईयर के थोड़े से एंड में मैक्स के लिए भी ये अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन जो मैकबुक्स के लिए अवेलेबल होगा वो सिर्फ वही होंगे जिनमें M1 या उसके बाद का प्रोसेसर है। और इसमें बात यह है कि शायद सभी लोगों को कंफर्टेबल ना लगे अपने फ़ोन को खोल के उसे रिपेयर करने के लिए, जो कम्प्लीटली अंडरस्टैंडेबल पॉइंट है। इसलिए अभी के लिए एप्पल ने सिर्फ 3 ही चीज़ों पे फोकस रखा है। इसलिए अभी आप सिर्फ डिस्प्ले, बैटरी और कैमरास ही अपने आप ठीक कर सकते हैं। बाकी सब के लिए आपको या तो एप्पल के पास या फिर कोई एक ऑथराइज्ड रीसेलर के पास जाकर ही अपना डिवाइस ठीक करवाना होगा। इसलिए अभी तक आप सिर्फ स्क्रीन, बैटरी और कैमरास को ही ठीक करवा सकते हैं अपने आप। इस पूरी बात में प्रॉब्लम ये हो जाती है कि हालांकि आप सिर्फ यही 3 पार्ट्स को अभी के लिए कर सकते हो, इसके बाद भी अभी ऑलरेडी 200 से ज़्यादा पार्ट्स एप्पल बेचने लगा है। सिर्फ इन 3 कंपोनेंट्स, आपके फ़ोन के सिर्फ इन 3 कंपोनेंट्स को ठीक करने के लिए 200 से भी ज़्यादा कंपोनेंट्स लगते हैं। इसलिए ये एप्पल के लिए एक बहुत ही नया स्टेप है, क्योंकि उनको एक सारे कंपोनेंट्स को इंडिविजुअली प्रोसेस करके, प्रोड्यूस करके इंडिविजुअल कस्टमर्स को बेचना भी होगा। और बात ये भी हो जाएगी कि एप्पल इसको और अपने फ़ोन्स में एक्सपैंड कैसे करे, क्योंकि एक मदरबोर्ड या फिर एक CPU के एलिमेंट्स को चेंज करना नॉर्मल लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होता है, और उसमें रिस्क हो जाता है कि शायद आपका फ़ोन एंटायरली टूट ना जाए। इसलिए हालांकि ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ एप्पल कर रहा है अपने कस्टमर्स के लिए, जो अपने आप को फ़ोन को ठीक कर सकते हैं, उनके लिए बहुत ही चीप मेथड होगा अपने फ़ोन को ठीक करवाने का। इसलिए एप्पल एक बहुत ही अच्छी चीज़ की तरफ जा रहा है, लेकिन फ्यूचर का इम्प्लीमेंटेशन थोड़ा सा वैकी लग रहा है अभी, और थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि एप्पल इसे फ्यूचर में कैसे लेके जाता है। और आखिर में बात ये आती है कि एप्पल ये कर ही क्यों रहा है, और इसके मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं। ऑल्दो ये नहीं है, हो सकता है कि एप्पल अपने फैंस की और जो भी लोग उसके डिवाइसेस को यूज़ करते हैं उनकी फाइनली सुन रहा है, और जो राइट टू रिपेयर होता है वो अपने कस्टमर्स को दे रहा है, जहाँ पे कस्टमर्स अपने फ़ोन को ऑटोमेटिकली अपने आप रिपेयर कर सकते हैं। ऑल्दो ये शायद एक्चुअल रीज़न नहीं है। एक्चुअल रीज़न ये हो सकता है कि एप्पल के सामने बहुत ही सारे लेजिस्लेशंस और सब कुछ पास हो चुके हैं US में और यूरोप में, जिसकी वजह से वो शायद थोड़े से प्रेशर में आके ये सब मूव्स उठा रहे हैं। और अंत में ये एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि लोगों के लिए रिपेयर्स चीप भी होंगे, ईजी भी होंगे और फास्ट भी होंगे, तो कोई भी कंप्लेंट्स नहीं होंगी। तो ये था एप्पल का सेल्फ केयर प्रोग्राम। अगर आपको इसमें कोई भी इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दी हुई है एप्पल की, उस पर आप जाके और भी डिटेल्स ले सकते हैं या फिर अपना प्रोसेस स्टार्ट भी कर सकते हैं। इंडिया में बहुत जल्द अवेलेबल होने वाला है, कुछ 1-2 हफ्तों में पूरे वर्ल्ड वाइड में चालू हो जाएगा। इसलिए अगर आपको अपने फ़ोन को रिपेयर करवाना है तो आप अपने आप अब कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं हूं संचित, आप देख रहे थे ओयप्राइस, और हम मिल लेंगे आपसे अगली वीडियो में।